हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में। आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज हम बताएंगे कुछ रेबिट के बारे में जो बहुत ही ख़ास हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तो फ्रेंड देखिए, हमारा चीकू कैसे खेल रहा है और मस्ती कर रहा है। और फ्रेंड, जो भी अपने घर में रेबिट रखना चाहते हैं तो रेबिट बहुत ही अच्छा शांति का प्रतीक माना गया है। रेबिट को रखने से खुशियाँ आती हैं घर में और गुड लक बढ़ता है। और जिसको भी पैसों की तंगी रहती है, पैसों की समस्या रहती है जिनको भी, वो धीरे धीरे पैसों की समस्या दूर हो जाती है और अपन को बिल्कुल भी पता नहीं चलता है। रेबिट बहुत ही अच्छा छोटा जानवर माना गया है जो कि सब कुछ खा लेता है और शाकाहारी में ही आता है। जैसे कि अपने घर में जो भी सब्जी वगैरह हरी चीज़ जो भी हो सब कुछ खा लेता है। इसको कहीं दूर नहीं जाना पड़ता है कुछ भी लेने के लिए, और इनके लिए अलग से घर नहीं चाहिए। जैसे कि अपन गाय बकरी पालते हैं तो इनके लिए अलग ही रूम एक चाहिए। तो रेबिट एक ऐसा इंसान है जो कि अपन के साथ में ही रह जाता है। तो जिसको भी रखना चाहता है रेबिट तो वो अपने घर में रखें, बहुत ही अच्छा माना गया है। और हमने अपने घर में एक रेबिट रखा है जिनका नाम चीकू है। हम उसको चीकू नाम से बुलाते हैं। और जिनके घर में भी बुरी शक्तियों का प्रवेश, जिसके घर में वास हुआ है, तो वो धीरे धीरे सब दूर हो जाता है। वास्तु शास्त्र के अनुसार रेबिट को घर में रखना बहुत ही शुभ माना गया है। और जिसके घर में स्वच्छ वातावरण ना हो वो अपने घर में रेबिट रखें। रेबिट के आने से बहुत ही घर स्वच्छ बन जाता है, क्योंकि जैसे ही रेबिट यहाँ वहाँ खेलता है, खेल कूद करता है, ऐसे ही अपनी ज़िंदगी में खेल कूद की समस्या उतनी ही अच्छी बढ़ जाती है, क्षमता आ जाती है। तो देखिए हमारा रेबिट कितना अच्छा है। जो भी अपने रेबिट को रखें तो ध्यान रख, तो जिसको भी रेबिट रखना है वो अपने घर में रख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा रेबिट कैसे पूरे घर में फुदुक फुदुक यहाँ वहाँ मस्ती कर रहा है और खेल रहा है। और जैसे ही हमने अपने चीकू को आवाज़ दी तो हमारा चीकू जल्दी से दौड़ के आ जाता है। फ्रेंड, हम चीकू को ज़्यादा रोटी नहीं खिलाते हैं, हम चीकू को हरी घास ही खिलाते हैं, क्योंकि रेबिट के लिए हरी घास अति उत्तम बताई गई है। तो रोटी ज़्यादा न डालें, खरगोश को घास ही खिलाएं। आप देख सकते हैं हमारे घर में कैसे फुदुक फुदुक कर रहा है हमारा चीकू। और हमारे चीकू को सभी लोग बहुत प्यार करते हैं। और जैसा कि फ्रेंड, जहाँ हम अपने चीकू को रखते हैं वहाँ साफ़ सफाई की बहुत देख रेख करते हैं। तो जिसको भी मेरी वीडियो पसंद आई हो वो लाइक कमेंट शेयर